उत्तरं यत्समुद्रस्य हिमाद्रश्चैव दक्षिणं वर्षं तद् भारतं नाम भारती यत्र सन्तिति। मैं भारत पृथ्वी रूपी माता की इन विभिन्न संस्कृतियों का पोषक पुत्र, सबसे प्राचीन सभ्यता का जन्मदाता। माता भूमि ही पुत्रोहम पृथिव्याः, भूमि माता है, मैं पृथ्वी का पुत्र हूँ। वाल्मीकि रामायण में श्री राम ने मेरी इस पवित्र भूमि को जननी के रूप में स्मरण और नमन किया है। जननी जन्म भूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी। जननी और जन्मभूमि का स्थान स्वर्ग से भी ऊपर है। मेरी इसी भूमि पर संस्कृतियों को जोड़ने का सबसे विशाल स्रोत है। धरती को सिंचित करने वाली ये नदियां। जिस प्रकार नदियों ने मानव सभ्यता को पोषित किया है, ठीक उसी प्रकार नारी भी सभ्यता को पोषित करती है। मेरी भूमि पर नीर, नारी और नदी तीनों का गहरा संबंध और सम्मान रहा है। इन तीनों को हमारे ऋषि मुनियों ने पोषक माना है। इसलिए नारी और नदी को माँ का स्थान प्राप्त है। नीर यानी जल को जन्म से ही जोड़कर देखा जाता है। हमारी सभ्यताओं का विकास इन्हीं नदियों के किनारे ही तो हुआ है। Successful women, like rivers too, contribute to society, making dreams come true. Just as these rivers nurture life's grand landscape, these women inspire with their profound dignity and resilience. Beauty and strength intertwined in their story, leaving an imprint for generations to glory. Rivers weave tales in liquid script, nature's verses gently equipped. Flowing whispers, ancient lore, liquid poems forevermore. Mountains cradle their source, rippling verses in a rhythmic course. Majestic currents, a watery dance. Nature's poetry, a divine romance. Riverbanks adorned with emerald hues. Nature's inkwell, where dreams accrue. Babbling stanzas in a liquid embrace. Rivers etching time with effortless grace. Sunsets reflect in watery rhyme, a canvas of colors, an ode to time. Mother Nature's verses, ceaseless and free. Rivers compose a timeless poetry,